तो दोस्तों वेस्वडंग वाटरफॉल को एक्सप्लोर करके इन खतरनाक रास्तों से होता हुआ मैं निकल जाता हूँ अपनी अगली डेस्टिनेशन की ओर, फ्रूट फॉल्स। और बेसिकली चेरापूंजी में 16 फेमस झरने और हर एक झरने की सुंदरता देखते ही बनती। फाइनली आफ्टर 5 मिनट की ड्राइव के बाद और 10 मिनट की ट्रैक के बाद मैं पहुंच जाता हूं अपनी अगली और आखिरी डेस्टिनेशन फ्रूट वाटरफॉल, जहां कुछ क्वालिटी टाइम नेचर के साथ स्पेंड करता हूं और लास्ट टाइम चेरापूंजी के इन खूबसूरत नज़ारों को बाय बाय बोलकर और निकल जाता हूं अगले स्टेट की ओर। तो मिलते हैं कल। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।